एक किसान के आंगन में कई मुर्गियां और कबूतर रहते थे। सब अंडे देते थे, पर एक कबूतर नहीं दे पाया। किसान ने गुस्से में उसे भगा दिया। ठंड से कांपता कबूतर रोते हुए मुर्गी के पास पहुंचा। मुर्गी ने कहा, अंडे से नहीं, दिल से प्यार करना सीखो। उसने कबूतर को अपने साथ रख लिया। कुछ ही दिनों में कबूतर ने मेहनत से घोंसला बनाया और एक दिन खुशियों का अंडा दिया, जो दोस्ती और दया का प्रतीक बना। फिर कबूतर रोने लगा क्योंकि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।